दादा दादी अपनी पोते को सुंदर सी जगह पर घुमाने ले जाते हैं। वह एक सुंदर से पुल पर बैठे थे जिसके नीचे एक विशाल लंबी नदी है। फिर दादा और दादी के बीच बहस हो जाती है और वो लड़ने लगते हैं तो गलती से दादाजी के हाथ से बच्चा नीचे नदी में गिर जाता है। वहीं पर एक विशाल मछली बच्चे पर हमला कर देती है। तभी वहां पर एक मगरमच्छ आकर मछली से लड़ता है और बच्चे की जान बचाकर नदी के बाहर आ जाता है। तभी बच्चा रोने लगता है क्योंकि किसी ने वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।